अस्सलाम वालेकुम। आज मेरे पास आया है टेक्नो पॉप 5 लाइट। इसमें कस्टमर लेके आया है चार्जिंग की शिकायत पे। कस्टमर कह रहा है कि चार्जिंग ने 4-5 घंटा भी लगाया है, चार्जिंग बिल्कुल भी नहीं हो रहा है। तो देखते हैं, सबसे पहले चार्जिंग लगा के देखते हैं कंडीशन क्या है। चार्जर लगा के चेक कर लेते हैं सबसे पहले। चार्जर पे जो है 0.6 मिली एम्पेयर 3 मिली एम्पेयर ये आ रहा है। ये रीडिंग सही नहीं आ रहा है। अब हम इसको हिलाते जलाते हैं, देखते हैं। रीडिंग फ्लक्चुएट कर रहा है, लेकिन फिर भी चार्जिंग का साइन भी आ गया, लेकिन रीडिंग प्रॉपर नहीं आ रहा। देख सकते हैं 1300 1500 1200 इस तरह का कोई रीडिंग आ रहा है। वो बहुत कम रीडिंग, ठीक है। मिली एम्पेयर पे रीडिंग आ रही है। इसको खोल लेते हैं। सबसे पहले आपको जैक तब्दील करना है। खोल लेते हैं। सब पीसी भी मैंने निकाल लिया है। सब पीसी भी मैंने निकाल लिया है। सब पीसी भी स्टैंड में लगा के इसका जैक को तब्दील करते हैं। इस तरह का कोई भी आपके पास अगर स्टैंड है तो आप आगे पीछे इसका पॉइंट देख के अब इसको हैंग कर सकते हैं। ये देखें, मैंने इसको इस तरह हैंग कर दिया है। पहले माइक्रोस्कोप की जानिब बढ़ते हैं। माइक्रोस्कोप की जानिब बढ़ते हैं। ये जैक को हम निकाल लेते हैं। टेम्परेचर को आपको 350 में रखना है और ईयर 6 में मैं काडा का ऑड ईयर यूज़ कर रहा हूँ। इसको क्लीन कर लेते हैं। पॉइंट को अच्छी तरह से शोल्डिंग कर लें ताकि टांका जो है हमारा अच्छी तरह पकड़ लें। एक बार और क्लीन कर लेते हैं। आपके पास इसका कंपेटेबल कोई भी जैक हो आप लगा सकते हैं। ज़रूरी नहीं है कि इसका अपना कंपेटेबल जैक हो तो आप लगा सकते हैं। तो मेरे पास इस वक्त E4 वाला जैक है, मैं E4 वाले जैक को लगाऊंगा। तो ये थोड़ा हल्का क्वालिटी है जैक, मैं लगा दूंगा। लेकिन लगाने के ऊपर है, आप हल्का क्वालिटी भी लगाएं कोई इशू नहीं होता। आपको जैक जैक लगाने से पहले आपको कुछ चीज़ें करनी पड़ेगी, जैसे इस एरिया को आप पक्का कर दें जैक के, ठीक है। और पॉइंटों को आप ज़रूर शोल्डिंग करें, इनके पॉइंट देखें जैक के, आप इसको ज़रूर शोल्डिंग करें। इसके बगैर जो है आपका जैक
ये देखें, ये अगर अगर इस जगह पे आप शोल्डिंग नहीं करेंगे तो आपका जैक पक्का नहीं लगेगा। ये देखें, अच्छी तरह इस पे शोल्डिंग करें। दो जगह पे आपको शोल्डिंग करना है। एक को लगा देते हैं। टेम्परेचर अपना वही रखेंगे 350 और ईयर 6 पे रखेंगे और इजीली बैठ जाएगा। ये देखें, इसको आयरन की मदद से आप पक्का कर दें। अच्छी तरह फोल्डिंग कर दें आयरन की मदद से। आपको टांका जो है बिल्कुल किनारी पे लगाना है। ऊपर से आप लगाएंगे शोल्डिंग अच्छी तरह होगा नहीं। देखें, लगा के रखना थोड़ी देर। ये बिल्कुल अच्छी तरह शोल्डिंग हो गई है। पीसीबी पे लगा के चेक कर लेते हैं। फाइल पे लगा के चेक करते हैं अब हमारा कंडीशन क्या है, स्टेटस क्या है चार्जिंग। ये देखें 600 मिली एम्पेयर पे जा रहा है, 100 पे जा चुका है और चार्जिंग साइन हमारा आ गया 800 समथिंग। 800 उससे अबव पे हमारा चार्ज होना शुरू हो गया। इसका मतलब ये चार्ज होना स्टार्ट हो गया। चार्जिंग होना शुरू हो गया। अगर आपका ये एम्पेयर जो है 600 से अबव पे जाता है, 600 मिली एम्पेयर से अबव पे जाता है तो आपका चार्ज होता है। अगर उससे आपका नीचे हो 400 250 इस तरह का कोई एम्पेयर हो मिली एम्पेयर तो आपका चार्जिंग फेक चार्जिंग है। ठीक है, ये चार्जिंग हमारा ओके हो गया स्टेटस। वीडियो अच्छी लगे तो लाइक करें, शेयर करें, कमेंट्स करें। कमेंट्स में बताएं आपको मेरा काम कैसा लगा। ठीक है, और वीडियो देखने के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और अपने दोस्तों के साथ शेयर करें। शुक्रिया।